यार सर्दी बहुत हो रही है। Oh no! Oh no! अरे भाई क्या कर रहे हो, अंधे हो गया? अरे भाई सॉरी गलती से हो गया। एक मिनट वहां जाके छिंको। अबे जाहिल जलील इंसान, दिमाग नहीं है तेरा, पागल है तू? क्या हुआ? अरे भाई कुछ नहीं हुआ, बस छोटी सी छींक मारी थी। Oh no! अरे यार रियान, अरे यार ये चिप किस चीज की है? अरे नहीं सैनिटाइजर है। इतनी गंदी स्मेल सैनिटाइजर की। यार ये ना घटिया मटेरियल इस्तेमाल कर रहे हैं, अब पहले वाली बात रही नहीं। हाँ ये भी है। अरे भाई कितने जाहिल बन गए हो, तुम्हें पता नहीं छींक मारने के बाद दुआ भी पढ़ते हैं। हाँ यार भूल गया था। पता नहीं कैसी तरबियत हो रही है आजकल के लड़कों की। मोबाइल की जान छोड़ेंगे तो पता चलेगा ना कुछ। A few minutes later. अब तुमने भी दुआ नहीं पढ़ी? वो मैंने दिल में ही पढ़ ली थी। लगता है मेरी अम्मी ने मुझे याद किया है। ये मुझे मेरे दोस्तों ने याद किया होगा। ये लगता है जिसका तूने कर्ज देना है उसने तुझे याद किया। Yeah, everybody at light, they know me. If you got points for hate, I have a trophy. Every single day I gotta bring home the groceries.